हेलो एंड वेलकम टू माय अनदर वीडियो। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे यहाँ पर एक बिल्डिंग अंडर कंस्ट्रक्शन है और उसका काम हो रहा है, तो उसके बारे में हम बात करेंगे। तो यहाँ पर लेबर के लिए काफ़ी टफ होती है कंडीशन, क्योंकि यहाँ पे जो टेम्परेचर है और तापमान जो है वो लगभग 50 के बराबर है और यहाँ पर काम करना इतना आसान काम नहीं होता है। तो कितनी गर्मी में धूप में जो है ना वो देखिए भाई साहब ऊपर पानी पी रहे हैं। बहुत ज़्यादा गर्मी में काम करना इतना आसान नहीं है। तो जब कभी भी आप यहाँ पर दुबई में यूएई में आए तो लेबर के खास तौर पर जो लोग काम करते हैं उनको ये सारी चीज़ें मद्देनज़र रखनी चाहिए कि यहाँ पर टेम्परेचर कितना होता है। हर चीज़ को बड़ी अच्छी साफ़ सुथराई के साथ टेक्निकली बहुत साउंड होते हैं ये, तो टेक्निकली बहुत अच्छे तरीके से काम किया जाता है। हर चीज़ को मद्देनज़र रखते हुए सेफ्टी के साथ काम किया जाता है। तो दुबई में जब कभी भी आए, यूएई में जब भी आए, कोशिश करें कि आप कोई ऐसा काम जानते हो, कोई ऐसी टेक्निक जानते हो जो अच्छे तरीके से आप आसानी से कर सकें। और अगर आप सिर्फ लेबर में मजदूर के तौर पर काम करते हैं तो आपको एक तो इसमें इनकम बहुत कम होगी और दूसरा आपको ये काफ़ी भारी ये जो गर्मी है, टफ़ कंडीशन है, उसमें काम करना पड़ेगा जो बहुत ज़्यादा मुश्किल है। सेफ्टी यहाँ पर बहुत ज़रूरी होता है, जैसे कि उन्होंने कैप पहना है, तो ये सेफ्टी बहुत ज़रूरी होती है क्योंकि इसके बगैर यहाँ पर बहुत कम काम करने का वाला होता है। ये पिलर खड़े किए गए हैं और उनके साथ ये स्पोर्टिंग लकड़ी लगाई गई है और स्पोर्टिंग इसलिए लगाई जा रही है क्योंकि इसके अंदर कंक्रीट और सरिया लगाया है उन्होंने। कंक्रीट भरना है, सीमेंट बजरी वगैरह इसके अंदर भरनी है, तो ये स्पोर्टिंग लगाया जाता है। जैसे कि जैसे सरिये को मैनेज किया गया है और इसके साथ साथ ये लगाएंगे स्पोर्टिंग, ताकि जब कभी कंक्रीट इसके अंदर भरेंगे तो उसके लिए आसानी होगी और जो ख़राब नहीं होगा, गिरेगा नहीं। बाद में फिर इनको उतार लिया जाता है। तो ये जो बड़े से आपको सरिया नज़र आ रहा है, यहाँ पर लगाया जाएगा वो एक मेन जो इसका पिलर होता है बिल्डिंग का। बाकी छोटे छोटे पिलर हैं जो सपोर्टिंग पिलर इसलिए बनाए जाते हैं ताकि बिल्डिंग की सपोर्ट अच्छी हो। काफ़ी तादाद में देखिए सरिया पड़ा हुआ है। तो गाड़ी से और सरिया आ रहा है, इसको उतारा जा रहा है। ये छोटा सा मशीन है जहाँ पर सरिये को बेंड किया जाता है, यानी उसको तोड़ा मोड़ा जाता है। जिस तरह की कंडीशन आपने बनानी है उसको बेंड कर दिया जाता है। अगर आपको एल्बो में चाहिए, अगर आपको उसका राउंड चाहिए तो यहाँ से उसको जो है ना वो खास तौर पर ये जो है इसको
कवर किया जाता है और जिस तरह का आपको साइज़ चाहिए, जिस तरह की आपको डिज़ाइन चाहिए, वो यहाँ से मैनेज किया जाता है। முன்னாடி வா தெரியும் உங்களுக்கு நின்று போ ये सीढ़ियाँ वीडियो बना रहे किस चीज़ का बना रहे भाई किस चीज़ के लिए वैसे ही वैसे डिलीट करो उसको